ब्रह्मा जी बीच में प्रकट भय, बोले रोको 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 रोको। रावण बोले एक तरफ हो जा। कहाँ रोको रोको आ गए, यहाँ पर युद्ध हो रहा है एक एक मुक्का का। ब्रह्मा जी बोले वही से बचा भी आए तुम्हें। रावण बोलो मतलब, बोले जौन हिसाब को भाई साहब 360 डिग्री फैसला बनाए हैं, अगर जी ऐसे ही मसक दे तो नीचे गड़ जाओ, हड्डियां ना मिले। रावण बोले हैं इतने बलवान। ब्रह्मा जी बोले जाना, अगर खुजली हो तो ट्राई करवा ले। रावण बोलो कान में, बोले घटा दो। ब्रह्मा जी हनुमान जी के पास आए, जाना है। हनुमान जी बोले तो जाना है, गड़बड़ हो जाएगा। हनुमान जी बोले वाह, जब रावण ने मुक्का मारा था तब नहीं प्रकट हो, उसका पक्ष लेने प्रकट हो। हम भाई उसका पक्ष लेने नहीं आए, हम तो इसलिए आए हैं कि जिस हिसाब से आप बनाए हो, अगर रगड़ दे हो तो राम कथा निपट जाए।